Dobra, uporze do nabory na pozór. Które miecięcy. Wypadły na jakieś maski i widzę. Jego dla was urecham. To pijmy od was urecham, dla was na makar. Rambo na nas jest kiepny, ten zamka. No, nie wiem, ale do na pana. Rambo na nas, Mohamed Medica, poddała do na pana. Rambo na nas, Kerbia Wysa, poddała do na pana. Rambo na nas jest Mohamed Yusha, Fejdisa, poddała. بنیاد کے اوپر یہ عقیدہ رجت ہمارا ہے اس کے لیے میں نے عرض کیا تھا کہ قرآن مجید میں 75 آیتیں ایسی ہیں کہ جو عقیدہ رجعت کو ثابت کرتے ہیں اور عقیدہ رجعت کے علاوہ ان کی کوئی تفسیر نہیں ہو سکتی ان کی کوئی توضیح نہیں ہو سکتی ان کی کوئی تشریح نہیں ہو سکتی نہیں ہو سکتی مسلمان مفسرین جو ہے وہ پریشان کیا تفسیر کرے اس کی کیا بات ہے الگ الگ ہر ایک نے اپنے الگ الگ ادھر ادھر کی باتیں کی ہیں لیکن کوئی صحیح اس کی تفسیر نہیں کر سکا ہے ایک آیت اس میں سب سے اہم جو میں نے آپ کے سامنے رکھی وہ آیت میثاق کہ جس میں اللہ نے تمام انبیاء سے اور تمام رسولوں سے عہد لیا کہ ایک آنے والے نبی پر ایمان بھی لائیں گے اور اس کی مدد بھی کریں گے تو ایمان لانے کو تو ہم سمجھ گئے کہ عالم زر میں ایمان لے آئے عالم ارواح میں ایمان لے آئے لیکن کوئی تاریخی ثبوت ہم کو نہیں ملتا کہ جس میں کہیں مدد کی اور میں نے عرض کیا تھا کہ آخری جملہ جس آیت کا ہے وہ اتنا سخت ہے اتنا سخت ہے کہ واقعی انسان کی روح کانپ جائے کچھ پہ اعلان ہو رہا ہے کہ ومن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون اور جس نبی نے جس رسول نے جس پیغمبر نے اس معاہدے پر عمل نہیں کیا تو فاسق ہو جائے گا فاسق ہو جائے گا میں نے عرض کیا تھا ایک فاسق دو رکعت نماز پڑھانے کے تو لائق نہیں ہوتا وہ نبوت کے لائق کہاں رہے گا وہ رسالت کے لائق کہاں رہے گا اس کا مطلب دوسرے معنوں میں ان کی نبوت اس سے لے لی جائے گی ان کی رسالت اس سے لے لی جائے گی اتنی سخت آیت ہے اتنی سخت آیت ہے لیکن مسلمان نہیں بتا پا رہا ہے کہ ان انبیاء نے مدد کب کی اور کب کریں گے اور کس موقع اور کس محل کے اوپر یہ مدد ہوئی اور بڑی جو روایت آپ کے سامنے رکھی تھی کہ جو کہا گیا اٹھاؤ میدان حشر و میدان قیامت میں مدد کریں گے آپ مدد تو کر نہیں کر رہا انہیں تو معاہدہ ہے ایگریمنٹ ہے مدد تو کر نہیں کر رہا ہے لیکن کی نہیں کسی موقع اور کسی محل پر مدد نہیں کی تو اب کیا کیا جائے کہ صاحب قیامت میں مدد کریں گے میدان حشر میں مدد کریں گے اور اس بات کا جو حشر ہو رہا ہے اس کو رہے وہ صحیح بخاری نے اس کا پورا حشر کر دیا کہ تمام مقامات ایسے ہیں کہ جو ہر نبی رسول اللہ کی مدد کا محتاج ہوگا میدان قیامت میدان قیامت میں ہر نبی ہمارے رسول کی مدد کا محتاج ہوگا صحیح بخاری کی حدیث ہے اور دو مقامات پر ہے اور صحیح بخاری کی حدیث کو اگر نہ مانے تو ہمارے مسلمانی بھائی کہتے ہیں وہ کافر ہے وہ کہتے ہیں اسلام سے خارج ہے کہ صحیح بخاری کی حدیث نہیں مانا قرآن تو نہ مانی کوئی حرج نہیں صحیح بخاری کی حدیث کو اگر نہیں مانا
تو کفر کی سرحد مل جائے گی. سلوات میں دے پر محمد یہ بڑی سفرت مل ہے کہ جس سے مسلمان علماء گزر رہے ہیں کہ آئے نصاف کوئی ان کو کوئی اس کی توضیع و تشریح نہیں مل رہی ہے. صرف میں نے عرض کیا تھا کہ ہمارے چھٹے امام امام جعفر فرمائی اس کے معنی بیان کیے, میں نے آپ سے عرض کر چکا ہوں اس سے پہلے, اس کو دہرانا مقصود نہیں ہے. اسی طرح سے آپ دیکھیں دوسری آیت ہے کہ انا لننصر رسلنا والذین آمنوا فی الحیات الدنیا. توجہ ہے, اب وہاں پہ قیامت کی خیر بھی نہیں رہی, جو انہیں بیان کر دی قیامت میں مدد کریں گے. اب یہاں تو فی الحیات الدنیا خود ہی آ گیا ہے, اور اس کے بعد سب سے عجیب مرحلہ یہ ہے کہ میں نے آپ کے سامنے عربی گرامر کی بات عرض کی تھی کہ جب مضارے کے اوپر لام داخل ہو جاتا ہے تو مضارے مخصوص ہو جاتا ہے فیوچر ٹینس, مضارے مخصوص ہو جاتا ہے مستقبل سے. تو لننصر کے معنی جو ہے کہ مدد کرے گے, اللہ کی طرف سے اعلان ہو رہا ہے کہ میں اپنے رسولوں کی مدد کروں گا. نازل ہوئی, میں نے عرض کیا جناب آدم پر نہیں نازل ہوئی تھی, جناب نوح پر نہیں نازل ہوئی تھی, جناب ابراہیم پر کسی کے بعد پیغمبر آنے والے ہیں, جناب موسیٰ پر نازل نہیں ہوئی تھی کہ عیسیٰ آنے والے ہیں, یہ آیت نازل ہوئی ہے رسول اللہ پر. حضور پر آیت نازل ہو رہی ہے اور حضور سے کہا جا رہا ہے کہ میں اپنے رسولوں کی مدد کروں گا, فیوچر ٹینس, اپنے رسولوں کی مدد کروں گا. پالنے والے کہ اس رسول کے بعد بھی کچھ رسول آنے والے ہیں, تو اس کا مطلب غلام احمد قادیانی کا دعویٰ صحیح ہے. جب رسولوں کے بعد بھی رسول, پوری توجہ ہے کہ اتنا مضبوط عقیدہ ہے قرآن کی بنیاد کے اوپر کہ کوئی اس کو رد نہیں کر سکتا. وہ ضد اور ہٹ دھرمی ہے, وہ اہل بیت سے ضد ہے, اہل بیت علیہ السلام سے ضد ہے جس کی وجہ سے یہ 73 فرقے رہے ہیں, ان سے ضد ہو رہے ہیں جس کی وجہ سے تمام تفرقہ پیدا ہوا ہے, ورنہ بالکل کھلم کھلا آیت ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آگے کوئی رسول آنے والا نہیں, آگے کوئی نبی آنے والا نہیں, اور اگر مان لیں تو اس کا مطلب ہے کہ باب اللہ بھی صحیح ہے, پھر بہاء اللہ بھی صحیح ہے, پھر قادیانی بھی صحیح ہے, یہ سب جو نبوت کے دعوے کر رہے ہیں سب کے سب صحیح ہو گئے. پھر کیونکہ رسول کو کہا جا رہا ہے, اسے کہا جا رہا ہے آنے والے رسولوں کی میں مدد کروں گا, فیوچر میں مدد ہوگی ہے, مستقبل میں مدد ہوگی, اور یہی پر یہی میں معصومین نے مدد کی ہماری, اور انہوں نے فرمایا کہ یہ مدد تب ہوگی کہ جب زمانہ رجعت ہو, زمانہ رجعت ہوگا, اور جب تمام انبیاء تشریف لائیں گے, اور اس کے بعد رسول اللہ ہوں گے, مولا علی ہوں گے, اور تمام ائمہ معصومین ہوں گے, اس کے بعد یہ انبیاء جو ہے وہ رسول کی مدد کریں گے. اس کا مطلب ہے کہ یہ اعلان زمانہ رجعت کے لیے. تو اگر ہم رجعت کو نہ مانیں تو اس معنی کے اس آئے کریمہ کا کوئی معنی بیان ہی نہیں کر سکتا, اس آئے کریمہ کی کوئی تشریح کر ہی نہیں سکتا, کوئی توضیح کر ہی نہیں سکتا, تصویر کر ہی نہیں سکتا, بغیر عقید رجعت کے اس کی توضیح و تشریح نہیں ہو سکتی اس آئے کریمہ کی. ایک اور آیت میں نے پیش کی تھی, میں نے کہا ہلکا ہلکا سا اشارہ ہی ہے کہ پالنے والے تو نے ہم کو دو مرتبہ زندہ کیا ہے اور دو مرتبہ موت دی. یہ بھی بہترین دلیل, میں نے اس کیا تو بہترین دلیل ہے کہ دو مرتبہ زندہ, دو مرتبہ زندگی دی ہے تو نے اور دو مرتبہ ہمیں موت دی ہے. تو دو مرتبہ زندگی تو میں نے کہا ثابت ہو گئی, ایک مرتبہ ماں کے شکم سے آئے دنیا میں یہ زندگی, اور دوبارہ موت ہوئی اس کے بعد پھر آخرت میں زندگی عطا ہوئی, تو یہ دو زندگیاں ہوئیں, دو موتیں کہاں سے آ گئیں؟ یہ دو موتیں اسی وقت ہو سکتی ہیں کہ جب ہم عقیدہ رجعت کے قائل ہو, موت کے بعد پھر رجعت پہ زندگی ملے گی, پھر دوبارہ پھر موت ملے گی, یہ ہے دو موتیں. ایک سلوات بہت وسیع موضوع ہے, عمر کی طرح میں نے کہا 75 آیتیں ہیں کہ جو عقیدہ رجعت کو ثابت کرتی ہیں, اس کے علاوہ احادیث بھی ہیں جو عقیدہ کو ثابت کرتی ہیں. سوال یہ ہو رہا ہے, میں نے ایک آیت پیش کی تھی
کہ ونرید ونمن علی الذین استضعفوا فی الارض ونجعلہم ائمۃ من نجعلہم وارثین. یہ آیت میں نے نہیں پڑھی تھی لیکن آج میں اس آیت کو آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں کہ اعلان ہو رہا ہے کہ ہم نے جو ضعیف ہیں مستضعف ہیں جو مظلوم ہیں جو کچلے ہوئے ہیں جو پسے ہوئے ہیں ان سے ہم نے یہ وعدہ کیا ہے کہ ہم ان کو زمین پر امام بھی بنائیں گے اور زمین کا وارث بھی بنائیں گے. ہم نے ارادہ کیا ہے, اللہ فرما رہا ہے, ہم نے ارادہ کیا ہے کہ جو کچلے لوگ ہیں جو کمزور لوگ ہیں جو پسے ہوئے لوگ ہیں ہم ان پر یہ احسان کریں گے کہ ان کو ہم امام زمین کا امام بنائیں گے اور ان کو پوری زمین کا وارث بنائیں گے. یہ کب ہوگا؟ یہ ابھی ہوا نہیں ہوا, یہ ہوگا زمانے رجعت میں ان شاء اللہ. صلوات یہ نہیں ہوا ہے صاحبان علم تشریف فرما ہے. کب کوئی نبی پوری زمین کا وارث ہوا, پوری زمین کی حکومت اس کو ملی؟ جناب حبیب وہ شہید ہوئے اور وارث زمین کا کون ہوا؟ قابیل. جناب نو اگر وارث ہے تو صرف 80 آدمیوں کے, پوری زمین کے وارث نہیں ہے. جناب ابراہیم دین بہت توجہ ہے پڑھے لکھے بننے کے لیے گفتگو ہے ماشاء اللہ تو پڑھے لکھے حضرات ہیں. جناب ابراہیم دین کے وارث ہے شریعت کے وارث ہے مگر زمین کے وارث حکومت کا وارث نمرود ہے. پوری دنیا پر اس کی حکومت ہے, پوری دنیا پر اس کی حکومت. جناب موسیٰ شریعت کے وارث ہیں دین کے وارث ہیں مگر حکمراں کون ہے؟ فرعون ہے. زمین کے وارث فرعون ہے. جناب موسیٰ جناب عیسیٰ کون وارث؟ وہ جو سولی پر چڑھا رہے وہ وارث ہے کہ جو بیچارہ سولی پر چڑھ رہا ہے وہ وارث ہے؟ اس کا مطلب مظلومیت سے ان کی, جیسے کہ عیسائی قائل ہم لوگوں کو عقیدہ ہے کہ سولی پر سے اللہ ان کو اٹھا لیا تھا لیکن بارہ عیسائی قائل ہیں کہ ان کی شہادت ہو گئی تھی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وارث عیسیٰ نہیں ہے بلکہ دشمنان عیسیٰ وارث زمین ہے. اور رسول اللہ کی پوری زندگی جنگ لڑتے لڑتے گزر گئی, حکومت قائم ہوئی مدینے میں مگر 80 سے زیادہ جنگ لڑنا پڑی. تو کون ہے زمین کا وارث؟ اس مولا علی صرف 4.5 سال حکومت ہوئی, وہ بھی کبھی جنگ صفین ہے اور کبھی جنگ جمل ہے تو کبھی منگنے نہوان ہے, مسلسل سازشوں کا شکار رہے, کوئی امن نہیں کوئی سکون نہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ حکومت ابھی ہوئی نہیں ہے بلکہ کوئی زمانہ ہے جب یہ حکومت قائم ہوگی. وہ امام زمانہ کی حکومت ہے اور امام زمانہ کی حکومت کے بعد تمام ائمہ معصومین کی حکومت قائم ہوگی. ایک سلوات بھیجو زمین کے جو وارث ہیں وہ آج کے فرعون ہیں. آج بھی حکومتیں انہی کے ہاتھ میں ہیں, آج بھی دولتیں انہی کے ہاتھ میں ہیں, آج بھی اقتدار انہی کے ہاتھ میں ہے. تو یہ کب اللہ کا وعدہ پورا ہوگا کہ ہم مظلوموں کو زمین کا وارث بنائیں گے, ہم کمزوروں کو زمین کا وارث بنائیں گے اور پوری اس زمین کی حاکمیت صالح اور نیک بندوں کو حاصل ہوگی؟ وہ میں آیت آپ کے سامنے پیش کر چکا ہم نے زبور میں بھی لکھ دیا ہے, ہم نے تورات میں بھی لکھ دیا ہے کہ اس پوری زمین کے وارث میرے نیک و صالح بندے ہوں گے. قرآن اعلان کر رہا ہے کہ پوری زمین پر حکمرانی نیک و صالح بندوں کی ہوگی, پالنے والے ابھی تک تو یہ زمانہ آیا نہیں. آپ دیکھیے کہ انسان کی فطرت کیا, جتنی بھی فطری چیزیں ہیں اللہ نے سب مہیا فرما دی. انسان فطری طور پر پانی کا محتاج ہے, لہذا پانی پہلے تو پہلے پانی موجود ہے. انسان غذا کا محتاج ہے, خارج میں غذا موجود ہے. ہوا کا محتاج ہے, خارج میں ہوا موجود ہے. جتنی جتنی چیزیں انسان فطری طور پر کی ہیں وہ سب اللہ نے اس کو مہیا فرما دیا ہے.
और इंसान फितरी तौर पर अदल और इंसाफ को पसंद करता है। क्या बात है, वाह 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 वाह। इंसान की फितरत में यह है कि वह अदल से मोहब्बत करता है, वह इंसाफ से मोहब्बत करता है, जुल्म से फितरी तौर पर इंसान को नफरत है। देश की दलील भी मौजूद है, सबूत मौजूद है कि जालिम भी कभी अपने को जालिम नहीं कहता, जालिम भी अपने को कभी जालिम नहीं कहता, वो जुल्म भी करता है तो यही कह कर के मैं इंसाफ कर रहा हूँ, मैं अदल कर रहा हूँ, कोई उसकी भी फितरत बता रही है कि जुल्म बुरा है। लिहाजा जुल्म का नाम नहीं लेता है बल्कि अदल और इंसाफ का नाम लेता है कि मैं इंसाफ कर रहा हूँ। जब अमरीका ने नागासाकी और हिरोशिमा पर बम गिराए थे तो क्या कहा था कि जंग को खत्म करने के लिए हम ये काम कर रहे हैं, हजारों लाखों को मार दिया, मगर नारा क्या था, हम इंसाफ करना चाहते हैं, हम अदल कायम करना चाहते हैं। तो इसका मतलब जालिम जब जुल्म करता है तो उसके ऊपर अदल का नकाब उड़ा देता है, उसके बाद इंसाफ का परचम लगा देता है कि हम ये इंसान। इसका मतलब यह है कि इंसान की फितरत में है जुल्म से नफरत, और अदल इंसाफ और अमन जो है वो इंसान की फितरत की पुकार है। जो पालने वाले तूने जो वक्ती जरूरतें थी उनको तो पूरा कर दिया, वाह वाह वाह, अरे तवज्जो रहे, वक्ती जरूरतों को पूरा कर दिया, वक्ती प्यास पानी मौजूद, वक्ती भूख खाना मौजूद, गर्मी और सर्दी, गर्मी के जमाने में उसको दूर करने का इंतजाम मौजूद, सर्दी के जमाने में उसके दिफा के इंतजाम मौजूद। तो जो वक्ती मौसम थे उनके लिए तूने मुकाबले के लिए तमाम चीजें फराहम कर दी, जो वक्ती जरूरतें थी उनके लिए तूने फराहम कर दिया। लेकिन इंसान की जो फितरत की पुकार है कि अमन कायम होना चाहिए, अदल कायम होना चाहिए, इंसाफ कायम होना चाहिए, पाले वाले ये इंसानियत तो तब मिलेगा क्योंकि अभी तक तो नहीं मिला है। निदा कुदरत आएगी कि वो जमाना वो होगा कि जब हमारे आखिरी नुमाइंदा आएगा, जब दुनिया में तो इंसाफ कायम होगा और उसके बाद नेक और साले बंदों की हुकूमतें कायम होगी। एक सलवात भेजो, एक सलवात बुलंद आवाज, और रिवायत की बताती है कि आलम रजत में जो खालिस मोमिन हैं वो जिंदा किए जाएंगे और जो जालिम तरीन लोग हैं वो दोबारा जिंदा किए। देखिए तीन कैटेगरीज हैं इंसानियत में, एक वो है कि जिनके दामन पर कोई दाग और धब्बा नहीं, पूरी जिंदगी उनकी पाक और साफ है और गुनाहों से बरी है, कोई दामन पर दाग नहीं। और एक वो है कि जिनके दामन में कोई अच्छाई है ही नहीं, जुल्म ही जुल्म है, सितम ही सितम है, गुनाह ही गुनाह है, एक वो है। और एक वो है हम जैसे लोग कि कभी नेकी है तो कभी गुनाह है, कभी अच्छाई है तो कभी बुराई है। तो आप याद रखें कि सिर्फ उन्हीं का हिसाब होगा कि जो कुछ कभी नेकी करते हैं कभी बुराइयां करते हैं, उनका वहां हिसाब किताब होगा। नेकियां अगर भारी पड़ गई तो जन्नत में चला जाएगा, गुनाह अगर भारी हो गए तो जहन्नम में चला जाएगा। लेकिन जो बिल्कुल पाक और साफ है उनका कोई हिसाब नहीं होगा, वहां हिसाब के लिए कोई नहीं। तवज्जो चाहूंगा आप हजरात की कि उनका कोई हिसाब किताब ही नहीं होगा, हिसाब किताब तो उनका होगा कि कुछ गुनाह किए हैं, कुछ परछाइयां की, उनके लिए हिसाब किताब होगा, उनके लिए मीजान होगी, फिर उनके अमाल को तोला जाएगा भाई कौन से गुनाह भारी है या अच्छाइयां भारी है, किसका वजन ज्यादा है। अगर अच्छाइयों का वजन ज्यादा निकला तो उसको जन्नत में भेज दिया जाएगा, अगर बुराइयों का वजन ज्यादा निकला तो उसको जहन्नम में भेज दिया जाएगा। लेकिन जो नेक और सालेह बंदे हैं, जो अल्लाह के मुखलिस बंदे हैं, उनका कोई गुनाह है ही नहीं तो मीजान कैसी, जब गुनाह है ही नहीं तो तराजू कैसी, जब कोई गुनाह है ही नहीं तो हिसाब और किताब कैसा, तो उनका कोई हिसाब किताब नहीं होगा क्योंकि कोई बुराई नहीं है। और जब बिल्कुल अब क्या कहना चाहिए, आप खालिस गलत इस्तेमाल कर दो, जो बिल्कुल खालिस जालिम है जिनके इनके दावों सिवाय जुल्म के कुछ नहीं,
सिवाय गुनाहों के कुछ नहीं, सिवाय बुराइयों के कुछ नहीं, उनका भी हिसाब किताब नहीं होगा, वो डायरेक्ट जहन्नम में जाएंगे। और यही वो लोग होंगे जो दोबारा पलटाए जाएंगे आलम रजत में, कि जो खालिस है वो और जो खालिस जालिम है वो। मगर ये ना समझिए कि आम मोमिनीन के लिए कोई रास्ता बंद हो गया है, भाई हम तो दायरे के मासूम तो है नहीं, हम लोग गुनाहगार हैं, तो हम लोगों को रजत में जगह नहीं मिलेगी, फिर वापस नहीं बुलाया जाएगा वहां, रजत में मालिक कोई ठिकाने नहीं है। नहीं, अल्लाह ने इंतजाम कर दिया, ऐलान हुआ कि जो गुनाहों से तौबा कर लेता है उसके दामन से गुनाह का हर दब्बा धुल जाता है। जो गुनाहों से तौबा कर लेता है उसका हर गुनाह माफ हो जाता है। लिहाजा जो मरने से पहले गुनाहों से तौबा कर लेंगे तो वो भी खालिस मोमिन हो जाएंगे और वो भी रजत में पलटाए जाएंगे। एक सलवार भेजे आपके सामने अर्ज होगा और सतल हो रहा है कल भी इंशाल्लाह परसों भी दो और मजलिस से। अब मैं चाहता हूं कुछ एतराजात इसके ऊपर होते हैं वो आपके सामने पेश किए जाए। एतराज होता है इसके ऊपर हमारे तकीदे के ऊपर, और एतराज ये होता है कि साहब जो मर गया उसे कयामत ही में जिंदा होगा, उससे पहले कोई जिंदा नहीं। और अगर आप यकीदा रखते हैं तो आप खिलाफ कुरान अकीदा है, आपका आपका अकीदा खिलाफ इस्लाम है। जनाब जाफर जोफी ये हमारे छठे इमाम के भी साहबी रहे हैं और सातवें इमाम के भी साहबी रहे हैं। उस जमाने में जब हदीसें जमा होने लगी तो कहा गया कि साहब बड़े नेक हैं, बड़े मुकद्दस हैं, बड़े सच्चे इंसान हैं, इनसे हदीसें ली जाए, जनाब जाफर जोफी से हदीसें ली जाए। लेकिन बाद में उनको रिजेक्ट किया गया, जनाब जाफर जो इसलिए रिजेक्ट किया गया कि साहब उनसे इसलिए हदीसे नहीं लेंगे क्योंकि ये अकीदे रजत के कायल ये अकीदे रजत के कायल है, लिहाजा उनसे हदीसे नहीं लेंगे। तो इसका मतलब अकीदे रजत इतना बड़ा उनके ये जुर्म था कि उनसे हदीसे लेने से इनकार कर दिया गया था। लिहाजा आज भी कहा जाता है कि जो अकीदे रजत का कायल है वो इस्लाम से खारिज है, वो कुरान के खिलाफ उसका अकीदा है, उसका अकीदा इस्लाम के खिलाफ है। जो बहुत सबसे मजबूत जो दलील दी देते हैं वो लोग जो अकीदा रजत के खिलाफ है, सबसे मजबूत दलील उनकी ये है कि इनका ये अकीदा ये है कि मरने के बाद कयामत से पहले जिंदा होंगे। तवज्जो रहे, मरने के बाद कयामत से पहले जिंदा होंगे और कयामत से पहले कोई जिंदा नहीं होगा, क्योंकि जो मर गया अब वो कयामत ही में जिंदा होगा और कयामत से पहले कोई जिंदा नहीं होगा। ये कहते हैं कि अकीदा खिलाफ, मैं कहता हूं कि आपका अकीदा कुरान के खिलाफ है। तो चाहूंगा ये आपका जो अकीदा कि कोई कयामत से पहले जिंदा नहीं हो सकता, जो मर गया वो मर गया दोबारा जिंदा नहीं होगा तब कयामत में जिंदा होगा, ये कुरान के खिलाफ है। मैं कहूंगा आपका ये अकीदा खुद कुरान मजीद के खिलाफ है, क्योंकि कुरान मजीद में कितनी मिसालें मौजूद हैं कि जो मरे हैं वो जिंदा हुए हैं। एक सलवार बहुत जनाब ईसा क्या मौजूदा था, मुर्दों को जिंदा करना, तो इस मौजूदे से आप इनकार कर देंगे, जनाब ईसा के मौजूदे से इनकार हो जाएगा। जनाब उज़ैर पैगंबर सूरह बकरा में आए 259 ज्यादा याद आ रहा मुझे है सूरह, इसमें पूरे पूरी तफसील मौजूद है। और कल नदी मर अला करियतिन फहिया खावियतुन अला उरूशिहा, अगरचे नाम नहीं मगर रिवायतों में नाम है कि जनाब उज़ैर पैगंबर एक देहात की तरफ से एक आबादी की तरफ से गुजर रहे थे, जहां देखा उनकी हड्डियां बिखरी हुई है, हड्डियां बिखरी हुई है। बुख्त नसर नाम का एक बहुत जालिम बादशाह था, उसने वहां हमला किया था, सबको कत्ल कर दिया था और उनकी हड्डियां बिखरी हुई थी। अब जनाब उज़ैर पैगंबर बारगाह इलाही मर्ज करते हैं पालने वाले, तो इनको दोबारा कैसे जिंदा करेगा, दोबारा इनके ऊपर गोश कैसे आएगा, इनके ऊपर खाल कैसे चढ़ेगी, दोबारा कैसे जिंदा होंगे। तो कुरान कह रहा है कि हमने उनके ऊपर मौत तारी कर दी,
अमातहुल्ला मौत तारी कर, बेहोशी नहीं, मौत का लफ्ज इस्तेमाल हो रहा है कुरान कि हमने उन पर मौत तारी कर दी, उसके बाद दोबारा उनको हमने जिंदा किया, हमने दोबारा उनको जिंदा किया। फिर उनसे सवाल हुआ कि कम लबिस्ता, ये बताओ तुम कितने अरसे से इस मैदान में इतनी तरह से पड़े हुए हो। वो ये समझे कि शायद मैं सो गया था थोड़ी देर के लिए, शायद मुझे थोड़ी देर के लिए नींद आ गई थी। कम लबिस्ता, कितनी देर से तुम यहाँ मैदान में हो। जनाब उज़ैर ने जवाब दिया कि लबिस्तु यौमन औ बादा यौमिन, या एक दिन या उससे भी कम। कुरान ने ऐलान हुआ बल लबिस्ता मियत आमिन, ए उज़ैर तुम 100 साल से इसी तरह से इस मैदान में पड़े थे। फंजु इला ताबिक व शराबिक लम यतसन्ना, फंजु इला हिमारिक, देखो अपने जानवर की तरफ देखो जिसके ऊपर बैठ कर आए थे तो हड्डियां बिखरी हुई थी, हड्डियां बिखरी हुई। सलवात भेजे पर मोहम्मद तामिक व शराबिक, और देखो जो अपने साथ खाना लेकर आए थे तुम और अपने साथ जो पीने का सामान लेकर आए थे वो देखो। तो अब कुरान कह रहा लम यतसन्ना, वैसे ही तरोताजा जैसे 100 साल पहले। एक सलवात भेज दे, पहली बात तो है कि उनके इस एतराज की रद्द हो रही है कि साहब कोई दोबारा मरने के बाद दोबारा जिंदा दुनिया में नहीं होता। यहाँ कुरान कह रहा है कि उज़ैर पैगंबर जो थे वो 100 साल बाद दोबारा जिंदा किए गए। जिंदगी मिली कि नहीं मिली उनको, दोबारा हयात मिली कि नहीं मिली। अमातहुल्ला, अल्लाह ने मौत दे दी थी उनको, वो मर चुके थे, उसके बाद दोबारा अल्लाह ने उनको जिंदा फरमाया। इसका मतलब कुरान में मौजूद है कि कयामत से पहले भी मुर्दे जिंदा हुए हैं। अब तुम जो कह रहे हो कि कयामत से पहले कोई मुर्दा जिंदा नहीं होगा, लिहाजा अकीदा रजा जो है वो कुरान के खिलाफ है, तो मैं कहता हूं तुम्हारा यही अकीदा ही कुरान के खिलाफ है। एक सलवात भेज दो, और यहीं से इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की उम्र का सबूत मिलता है, उम्र भी साबित होती है। इसी से आप देखें कि एक तरफ तो कुरान कह रहा है कि अपने साथ जो तुम सवारी लाए तो उसको देखो, तो 100 साल में जो हश्र होना चाहिए था उसका भी हश्र था, हड्डियां भी फ्री हुई थी। उसके बाद कुरान कह रहा है फंजुर इला तामिक व शराबिक, अपने साथ जो खाना लेकर आए उसको देखो, अपने साथ जो पीने का सामान लेकर आए उसको देखो। कुरान कह रहा है लम यतसन्ना, अरे जैसा तरोताजा 100 साल पहले था वैसे 100 साल बाद भी। और रिवायत अब ये कहती है कि जनाब उज़ैर अपने साथ कुछ रोटियां लेकर चले थे और अंगूर लेकर चले थे। उनको जब भूख महसूस हुई उस सहरा में तो एक चट्टान से वो टेक लगाकर बैठे, और उनके पास एक ज़र्फ था, एक बर्तन था, उसमें उन्होंने अंगूर निचोड़े, उस अपने ज़र्फ में अंगूर निचोड़े और फिर रोटियां तोड़कर उस अंगूर में भिगोई, अंगूर के रस में भिगोई, अंगूर के रस में रोटियां भिगोई, उसी वक्त उन पर मौत तारी हो गई। तवज्जो रहे, उसी वक्त उन पर मौत तारी हो गई। अब मुझे बताइए कि अंगूर का रस, उसमें भीगी हुई रोटियां कितनी देर तक तरोताजा रह सकती हैं, कितनी देर तक काबिल इस्तेमाल रह सकती हैं। एतराज ये किया जाता है कि तूल उम्र का तुम्हारा जो अकीदा है वो फितरत के खिलाफ है, वो तबीयत के खिलाफ है, वो नेचर के खिलाफ है, क्योंकि इंसान की जिंदगी ज्यादा से ज्यादा अगर होती तो 100 साल। आजकल के जमाने में 100 साल तक भी लाखों में कोई एक पहुंचता होगा 100 साल तक, वरना वो 70-80 के बीच में टहल लेते हैं। वो 100 साल भी अगर मान ले, हम अगर 100 साल भी मान ले कि इंसान की तबीयत उम्र जो है, नेचुरल उम्र जो है वो 100 साल हुआ करती है, और हम ये कहते हैं कि 1200 साल होने को है, तो कैसे मुमकिन है कि जब तभी उम्र 100 साल हो तो कोई 1200 साल जिंदा रहे, कोई 1200 साल जिंदा रहे। मैं पूछना चाहता हूं कि एक तपते हुए सहरा में कि जहां सूरज भी गर्मी उगल रहा हो, जमीन से भी गर्मी निकल रही हो, एक खाने की तभी उम्र क्या हो सकती है। एक कुछ रोटियों के टुकड़े
कि जो अंगूर के रस में भीगे हुए हो कब तक काबिल इस्तेमाल रह सकते हैं? कोई फ्रिज तो वहां था नहीं, कोई फ्रीजर तो वहां था नहीं कि जिसमें उन्होंने रख दिया हो को, बल्कि तपता हुआ सहरा था कि जिसके अंदर ये खाना मौजूद था। 100 साल गुजर गए उसी तरह से तरोताजा। तो मुझे इतना बता दो, किसी भी कंप्यूटर के जरिए हिसाब लगाकर, किसी भी कैलकुलेटर के जरिए हिसाब लगाकर, ये खाना 24 घंटे से ज्यादा काबिल इस्तेमाल नहीं रह सकता था। 24 घंटे से ज्यादा ये सही नहीं रह सकता था। लेकिन वही जिसकी उम्र 24 घंटे थी, अल्लाह ने अपनी कुदरत से उसकी उम्र 100 साल बढ़ा दी। पूरी तवज्जो रहे, जिसकी उम्र 24 घंटे थी उसको अल्लाह ने बढ़ाकर 100 साल कर दिया। और आप ही कह रहे हैं कि इंसान की जिंदगी और तबीयत जो है वो 100 साल होती है। तो जब 24 घंटे 100 साल में बदल सकते हैं, तो 100 साल कितनी सदियों में बदल सकते हैं? तो अगर आप हिसाब लगाएंगे तो जवाब लाखों में आएगा। अभी तो 1200 साल भी नहीं हुए हैं। एक साल बात पर नाम आ जाता है। और ये सवाल हुआ था हमारे पांचवे इमाम इमाम मोहम्मद बाकर। अब्दुल मलिक ने इमाम को तलब किया था और फिर इमाम का इम्तिहान भी लिया था उसने तीरंदाजी के जरिए से। पांचवे इमाम का इम्तिहान आपको मालूम है, पूरे उसने दुनिया भर के सारे तीरंदाज बाहर फन जमा कर रखे थे और उसके बाद 3 दिन तक इमाम को बाहर रोक के रखा। दरबार में दाखिले की इजाजत नहीं दी गई। और जब 3 दिन गुजर गया, पूरी दुनिया के माहिर फन तीरंदाज वो सब जमा हो गए, तो अब इमाम को बुलाया अंदर और बैठने को भी नहीं कहा। अभी दाखिल ही हुए थे कि एकदम से वो कहता है कि हे मोहम्मद बाकिर, आप अपना फन का मुजाहरा कीजिए। ये देखिए दुनिया के सारे तीरंदाज मौजूद हैं, आप भी अपनी तीरंदाजी का फन दिखाइए दुनिया के सामने, सबके सामने दिखाइए। वो पूरी रिसर्च कर चुका था, पूरी तहकीक कर चुका था कि इमाम ने न कभी किसी से तीरंदाजी सीखी है न किसी जंग में हिस्सा लिया है। लिहाजा उसे मालूम था कि तीरंदाजी ने सीखी नहीं किसी से। लिहाजा उसकी प्लानिंग ये थी कि भाई अगर कोई तीरंदाजी से वाकिफ ना हो, तीर चलाने से वाकिफ ना हो, उससे कह दिया जाए कि तीर चलाओ, मुझे से कह दिया जाए कि तीर कमान रखा हो, आप अपने फन का मुजाहरा कीजिए। जिंदगी में आज तक छुआ भी नहीं कभी तीरों को, वो मेरे सामने लाकर रख दिया जाए कि ज़रा मुजाहरा कीजिए, ज़रा निशाने पर लगाइए। तो अब जो मैं तीर, एक तो मुझसे जुड़ेगा नहीं सही, और अगर मैंने निशाने पर लगाया भी तो निशाना कहीं होगा और तीर कहीं होगा, जाहिर किस फन से मैं वाकिफ नहीं। बस यही प्लानिंग थी उसकी, यही साजिश थी उसकी। उसको मालूम था कि कहीं सीखा नहीं है, उसको मालूम था कोई प्रैक्टिस नहीं है, उसको मालूम था कि किसी जंग में हिस्सा नहीं लिया है। लिहाजा जो हिस्सा नहीं लिया, जो जानता ना हो, अगर वो निशाने पर लगाने की कोशिश भी करेगा तो निशाना कहीं होगा, तीर कहीं होगा। और जब इमाम अपना तीर चलाएंगे और निशाने से दूर गिरेगा तो पूरे दरबार में एक पथका होगा, एक बात अल्लाह तहकीर होगी और हमको कहने का मौका मिलेगा कि अहले बैत दावे तो बहुत करते हैं मगर माशाल्लाह आता जाता कुछ नहीं है। लिहाजा ये पूरी साजिश के साथ पूरी प्लानिंग की गई, इसरार हो रहा है, इमाम फरमा रहे हैं मैं बूढ़ा हो चुका हूँ, ये जवानों के काम है। आपने ये नहीं फरमाया कि मैं जानता नहीं, ये नहीं फरमाया कि वाकिफ नहीं, बल्कि आपने फरमाया भाई जवानों के काम है, बूढ़ा हो गया हूँ, वहां प्लानिंग कुछ और थी। लिहाजा अब इसरार बढ़ रहा है कि नहीं आपको तो ये तीर और कमान चलाना पड़ेंगे। अब जब बहुत ज्यादा इसरार बढ़ा तब तारीख गवाह है, इमाम ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कहकर कमान उठाई, कमान में तीर जोड़ा और उसके बाद निशाना लिया। अब जो तीर चलाया तो तीर ठीक निशाने पर बैठा, ठीक निशाने पर बैठा। उसके बाद अब तारीख कहती है कि इमाम ने फिर हाथ बढ़ाया दूसरे तीर की तरफ ए आका, फन का मुजाहरा हो गया, आपने दिखा दिया कि ठीक निशाने पर तीर लगा है, अब ये दूसरा तीर क्यों उठा रहे हैं?
ये दूसरा तीर क्यों उठा रहे हैं, तो शायद आका जवाब दे क्योंकि अब मुकाबला है। अब दुनिया को ये भी तो पता चले कि दुनिया के सीखे कैसे होते हैं और जो बारगाह इलाही से इब लेकर आते वो कैसे होते हैं। एक सलवात भेज दो दूसरा तीर चलाया वो पिछले पहले वाले तीर की पुष्प में जाकर पेवस हुआ, फिर तीसरा तीर चलाया वो दूसरे तीर की पुष्प में पेवस हुआ, फिर चौथा तीर चलाया वो तीसरे तीर की पुष्प में पेवस हुआ। इसी तरह तारीख कहती है कि नौ तीर चलाए और नौ तीरों का एक सिलसिला फिजा में कायम हो गया, एक सिलसिला फिजा में कायम हो गया। तवज्जो रहे, यहां तक तो आपने सुना होगा, और इसमें एक पहलू जो करना चाहता हूं, आप देखें कि किसी दीवार में हम कोई कील ठोके, किसी दीवार में हम, अब तस्करा आई गया तो मैं चाहता हूं दो जुमले अर्ज कर दूं, किसी दीवार में कोई कील ठोके उसमें ऐसा सिस्टम हो कि उसमें दूसरी कील भी ठोक सकती हो, हम दूसरी कील उसमें ठोके, फिर तीसरी भी, चौथी भी, पांचवी भी, छठी भी, सातवीं भी, आठवीं भी, नवीं, तो आप जो पहली कील है वो बोझ संभाल नहीं पाएगी। अरे तवज्जो चाह रहा हूं, जो पहली कील है वो आठ किलो का बोझ नहीं संभाल पाएगी बल्कि वो कील खुद उखड़ के गिर जाएगी नीचे। तो इतनी मजबूती से उसको दीवार में जाना चाहिए कि आठ किलो का बोझ वो संभाल सके। तो मौला ने पहला तीर लगाया कि उसमें आठ तीर और जाकर पेवस हुए, तो पहला तीर इतनी मजबूती से पेवस होना चाहिए था कि आठ तीरों का बोझ बर्दाश्त कर सके, आठ तीरों का बोझ बर्दाश्त कर सके। तो अब मुझे कहने का हक हासिल है कि जिस ताकत से मौला अली ने खैबर उखाड़ा था उसी ताकत से हमारा पांचवे इमाम ने वो तीर लगाया था। इस बात पे ये बना रहा हूं, अब मौला रुखसत होते हैं, उसके बाद रास्ते में एक राह मिलता है और एक मजमा है और वहां के ऊपर जबरदस्त भीड़ मारवा ईसाइयों की भीड़ है वो, और वहां के ऊपर एक उनका राहब है जिसमें 100 साल से ऊपर उम्र है, वो साल में एक मरतबा निकलता है और उससे लोग सवाल करते हैं, उनके सवाल के जवाब देता है। इमाम वहीं पर रुक गए, वहीं पर रुक गए, जैसे ही वो अपने हुजरे से बाहर निकला, अपने दैर से बाहर निकला, अपने इबादतगाह से बाहर निकला, हजारों का मजमा था, हजारों हजार का मजमा था, हजारों के मजमे में अगर कोई नया चेहरा आ जाए, इमाम बाड़ा फरमा में माशाला 20-25 हजार का मजमा सिर्फ सहन में होता है, फर्ज कीजिए कोई साहब नए आ जाए अगर कोई मस्जिद में शिरकत करने वाले जो पहले कभी उन्होंने शिरकत नहीं की थी, तो इतने बड़े मजमे मुझे अंदाजा नहीं हो पाएगा कि कोई नया शिरकत करने वाला है, क्योंकि इतनी बड़ी भीड़ होती है वहाँ पर कि नए शिरकत करने वाले का अंदाजा पता नहीं कितने लोग आते हैं, ऐसे बाहर शहरों से आते हैं, मैं नहीं समझ सकता कि पहली मरतबा आए हैं, लेकिन पूरी तवज्जो है, हजारों हजार का मजमा था। अब जो राह बाहर निकला तो हजारों के मजमे में जो निगाह डाली तो निगाह इमामत पर आकर, चेहरे इमामत पर आकर निगाह ठहर गई और रुक गई। इससे पहले तो आप नहीं आए यहाँ पर, इससे पहले तो हमने आपको नहीं देखा, इसका मतलब ये कि चेहरे में कुछ ऐसा नूर था कि पूरे मजमे में सबसे वाज़ेह अगर कोई चेहरा था तो इमाम मोहम्मद बाकिर का चेहरा था। आप कौन हैं, किस उम्मत से ताल्लुक रखते हैं, हमारी उम्मत से? कहा नहीं, हम उम्मत मोहम्मदिया से, उम्मत मरहूबा से ताल्लुक रखते हैं। कहा कि आप उसके आलिमों में हैं कि उसके जाहिलों में हैं? इमाम क्या जवाब दे कि मैं आलिमों में से हूँ कि जाहिलों में से हूँ? इमाम ने फरमाया जाहिल नहीं हूँ। अजीब जवाब है, नहीं ये कहा कि आलिम हूँ, नहीं ये कहा कि जाहिल हूँ, बल्कि कहा कि जाहिल नहीं हूं। अजीब बलागत वाला जवाब है। देखिए कोई भी बड़े से बड़ा आलिम क्यों ना हो, वो किसी ना किसी मंजिल पर जाहिल हो जाता है, किसी न किसी मकाम पर वो जाहिल हो जाता है। कोई बहुत बड़े मौलाना है, तस्लीम और तारीफ उनका काम है, आपका टीवी खराब हो गया और आप पहुंच गए मौलाना पास टीवी लेकर, सरकार आप बहुत बड़े आलिम है, मेरा टीवी खराब हो गया है, इसको ठीक फरमा दीजिए। वो कहेंगे भाई ये मेरा फन नहीं है, मेरा काम लिखना पढ़ना है, इसको किसी और, इसका आलिम कोई और है, इसका माहिर फन कोई और है। तो इसका मतलब है कि बड़े से बड़ा आलिम भी कहीं ना कहीं किसी मकाम पर जाहिल हो जाता है। लिहाजा इमाम ने ये नहीं फरमाया कि आलिम हो, बल्कि ये कहा कि जाहिल नहीं हूं। इसका मतलब है कुछ पूछ लो,
कोई सवाल कर लो। मैं समझता हूँ कि बुनियादी तौर पर इमाम ने वही दावा किया है जो मौला अली दावा किया करते थे कि सलूनी सलूनी जो पूछता है जवाब दिए, तो नहीं अर्ज करना है, वो मकसद नहीं है। आखिर में जो उसने सवाल किया, हर सवाल के इमाम ने जब जवाब दे दिया तो उसने कहा एक सवाल ऐसा मैं पूछ रहा हूं जिसका आप जवाब नहीं दे पाए, मुमकिन नहीं कि आप जवाब दे पाए। क्या पूछो सवाल, पूछो तो पहले सवाल तो पूछो। क्या दो जुड़वा भाई एक ही वक्त में पैदा हो गए, एक ही वक्त में पैदा हुए, एक ही वक्त में दुनिया से रुखसत हुए, मगर दोनों की उम्र में 100 साल का फर्क था। एक भाई दूसरे से 100 साल बड़ा था, दोनों में 100 साल का फर्क था। एक ही वक्त पैदा हुए, एक ही वक्त मरे, मगर एक भाई दूसरे भाई से 100 साल बड़ा था। क्या है ऐसा कोई? हाँ बिल्कुल सही, कुरान में खुद मौजूद है। एक भाई वो था उज़ैर और एक भाई थे अजीज। उज़ैर को अल्लाह ने 100 साल के लिए मौत दे दी थी, जब वो दोबारा जिंदा हुए तो उनकी वही उम्र थी जो 100 साल पहले थी। उनका दूसरा भाई 100 साल उसके ऊपर गुजर चुके थे, एक ही वक्त दोनों की मौत हुई, एक भाई दूसरे भाई से 100 साल बड़ा था। एक सलवात भेजे बदला किया था, वो वादा खिलाफी हो जाएगी अगर उस वादे पर अमल ना किया जाए। मैंने वादा किया था कि कुछ पेशिनगोईयां के जो ज़ुहूर इमामत के सिलसिले में अइमे मासूमीन ने की हैं वो मैं आपके सामने पेश करूंगा। तो सिर्फ दो पेशिनगोईयां आपके सामने करना चाहता हूँ, अजीब और गरीब, और सब कदीम किताबों में है, ये नहीं कि बाद में लिख ली गई हूँ, बाद में उनका इजाफा कर दिया गया, बाद में उनको बढ़ा दिया गया। दो पेशिनगोईयां ऐसे ही वाकई जहन हैरान है कि आज से 1400 साल पहले ये पेशिनगोईयां कैसे हो गई। एक पेशिनगोई जो की है हमारे छठे इमाम में जाफर ईरान, देखिए अजीब गरीब पेशिनगोई है। ईरान में दो बादशाह होंगे, बाप और बेटा, बाप बादशाह होगा फिर उसका बेटा बादशाह, ये सिलसिले बादशाहत है। इमाम खबर सिर्फ दो बादशाह होंगे इसमें, और आप देखें कि मुगल बादशाह बहुत लंबा सिलसिला और दूसरे बादशाह जो है बहुत लंबे लंबे सिलसिले हैं, लेकिन ये सिलसिला बादशाह का सिर्फ बाप और बेटे तक महदूद रहेगा। बाप बादशाह होगा और उसका बेटा बादशाह होगा, और उसके बाद वो बादशाह इस्लाम का दुश्मन होगा, इस्लाम का मुखालिफ होगा, दीन का दुश्मन होगा, दीन का मुखालिफ होगा, उसके खिलाफ इस्लाम वाले बगावत करेंगे, जिसका रहबर एक ऐसा आलिम होगा कि जो मेरे बेटा मेरी औलाद में होगा और उसका नाम एक नबी के नाम पर होगा। क्या नाम था? रूहुल्लाह। रूहुल्लाह, रूहुल्लाह कौन है? जनाब ईसा रूहुल्लाह है। एक सलवात भेजे बताबा। 10,000 मोमिनीन इस इंकलाब में शहीद होंगे, और उसके बाद वो गैर मुल्क में इंतहाई बेकसी के आलम में बादशाह दुनिया से रुखसत होगा। ये ईरानी इंकलाब की पेशिनगोई आज से 1400 साल पहले हमारे इमाम फरमा रहे। सलवात भेजे। ये पुराने ईरान समझे कोई बात भी बाद में जोड़ दिया गया उसमें, नहीं, पुरानी और कदीम तरीन किताबें जो है उनमें लफ्ज की पेशिनगोई मौजूद है जो आज दुनिया ने देखी ईरान के सिलसिले में, बादशाह, उसका रजा साहब, उसका बेटा, और उसके बाद इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह उन्होंने उनके खिलाफ अलम इनकलाब बुलंद किया, 10,000 से ज्यादा लोग वहां पर शहीद हुए, और उसके बाद उसको निकाला वहां से, वहां इस्लामी हुकूमत कायम हुई, और उसके बाद वो मिस्र में जाकर उसने दम तोड़ा, 2 गज जमीन भी अपने वतन में नसीब नहीं हुई। एक सलवार भेजे बता। ये आखिरी जमाने की वो पेशिनगोई जो इमाम ने फरमाई है।
दूसरी पेशवी वही पांचवें इमाम की है, ये भी कदीम और पुरानी किताबों मौजूद है। देखिए बहस कर दूं आपके सामने कि 10,000 पेशीगोइयां हैं, बच्चों जवान सुने, 10,000 पेशीगोइयां हैं जो रफ्ता रफ्ता पूरी होंगी, आहिस्ता आहिस्ता पूरी होंगी। जितनी पेशीगोइयां पूरी होती जाएंगी उतने ही जमाने जबूर करीब आता चला जाएगा। एक सलवात मुझे बना दूसरी पेशीगोई के मिस्र में एक सरबराह हुकूमत होगा कि जो इस्लाम से गद्दारी करेगा और दुश्मनान इस्लाम से वो मुआहदा करेगा और एक दुश्मन इस्लाम को पनाह देगा। ईरान के बादशाह को उसने पनाह दी थी, मिस्री में पनाह हासिल की थी उसने, एक दुश्मन इस्लाम को पनाह देगा और दुश्मनान इस्लाम से वो मुआहदा करेगा और उसको एक जश्न के वक्त मिस्र ही का एक मुसलमान मारेगा और ये वो वक्त होगा कि जब मुसलमान अरफात की तरफ जा रहे होंगे। ठीक उसी वक्त अनवार सादात का कत्ल हुआ था जब मुसलमान अरफात जाने के लिए तैयारी कर रहे थे। 1400 साल पहले बात कही गई थी, इस जमाने में पूरी हो रही है। एक सलवात भेजे मौजूद थे, शिया भी थे, सबके सामने मैंने पेशीगोई पेश की और बताया कि ये मुस्तरद किताबों में आपको पेशीगोई मिल जाएगी। इमाम मौला की पेशीगोई है फिलिस्तीन के सिलसिले में, सुने और गौर से सुने, मौला की पेशीगोई है फिलिस्तीन के सिलसिले में कि ये जो यहूदी दरबदर उस जमाने में कोई हुकूमत नहीं थी, बहुत तवज्जो है, ये जो यहूदी दरबदर है, इमाम फरमा रहे हैं कि जो यहूदी दरबदर है एक जमाना आएगा कि फिलिस्तीन में इनकी हुकूमत कायम होगी, फिलिस्तीन में इनकी हुकूमत कायम होगी। कब कह रहे हैं? 1400 साल पहले मौला इरशाद फरमा रहे हैं कि फिलिस्तीन में उनकी हुकूमत कायम होगी और मुसलमान हुक्मरानों से टकरा टकरा कर शिकस्त खाते रहेंगे। मौला फरमा रहे हैं कि मुसलमान हुक्मरान उससे टकरा टकरा कर शिकस्त खाते रहेंगे। उसके बाद के जुमले सुनिए, इमाम ने इरशाद फरमाया तब सारे मुसलमान मुत्तहिद होकर उसका मुकाबला करेंगे तो हुकूमत दीन से नाबूद और खत्म हो जाएगी। नहीं नहीं, गौर नहीं फरमाया जो मौला इरशाद फरमा रहे हैं कि जब सारे मुसलमान मुत्तहिद होकर उसका मुकाबला करेंगे तो वो हुकूमत यहूदियों की नींव तो नाबूद हो जाएगी। मैं समझता हूं कि मुसलमानों को मौला अली के बात पर इतना भरोसा और यकीन नहीं है जितना यहूदियों को है। मुसलमानों को इतना यकीन नहीं है मौला की बात पर, मुसलमानों को इतना यकीन नहीं है। हमारे पहले इमाम आम मुसलमानों के चौथे खलीफा, चौथे खलीफा की हैसियत से तो बात मानना चाहिए। नहीं, आप पहला इमाम मानते तो चौथा खलीफा तो मानते हैं, हम अपना पहला इमाम मानते हैं तो पहले इमाम की हैसियत से हमें बात मानना चाहिए और चौथे खलीफा की हैसियत से सारे मुसलमानों को बात मानना चाहिए। मगर ना हम मान रहे हैं ना और मुसलमान मान रहे हैं, मगर यहूदी मान रहे हैं, मगर यहूदी मान रहे हैं, तस्लीम कर रहे हैं। क्योंकि इमाम का क्या इरशाद है कि जब सारे मुसलमान मुत्तहिद हो जाएंगे और जब इस हुकूमत के ऊपर अटैक होगा मुत्तहिदा तौर पर तब ये नीस्त नाबूद हुकूमत हो जाएगी। इसीलिए इसराइल कभी मुसलमानों को मुत्तहिद होने ही दे रहा है कि इधर ये मुत्तहिद हुए उधर हमारी मौत का पैगाम आया और मुसलमान लड़ लड़ कर मौला की बात को झूठी साबित करने की कोशिश कर रहे हैं। एक सलवात भेजे बना
अगर मौला की बात को सच्चा मानते होते तो आज सारे मुसलमान मुत्तहिद होकर इस्राइल के मुकाबला अगर करते तो इस्राइल खुद ब खुद खत्म हो जाता, क्योंकि इमाम खुमैनी इरशाद फरमा चुके हैं कि अगर सारे मुसलमान मिलकर एक एक बाल्टी पानी भी इस्राइल की तरफ उठाए तो ऐसा समंदर पैदा होगा कि जिसमें इस्राइल खुद ब खुद बह जाएगा। एक सलवात पहले पढ़ना होगा, इंशाल्लाह कल के मजलिस में और भी कुछ अजीब और गरीब जो पेशीन गोइयां हैं इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा और तौफीक रही तो इंशाल्लाह उस सिलसिले में पेश की जाएंगी। आप देखें बात हो रही है इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम, इमाम से पूछा किसी ने, इमाम से पूछा किसी ने, आका ये बताइए कि आप करबला की किस मुसीबत पर सबसे ज्यादा मुंतकिम खून हुसैनी, इमाम कौन है मुंतकिम खून हुसैनी, इमाम है इंतकाम लेंगे। इमाम से किसी ने पूछा ए आका ये बताइए कि करबला की किस मुसीबत पर आप सबसे ज्यादा मातम करते हैं, करबला की किस मुसीबत पर आपसे ज्यादा रोते हैं, किस मुसीबत पर सबसे ज्यादा गम मनाते हैं। पूछने वाले ने पूछा कि क्या जनाब अली अकबर की शहादत पर, कि जिनके चांद से सीने पर बर्फी लगी, कि जो शबी है रसूल है, जो हुबहू शरद बाप की तस्वीर है, जो 18 वर्ष के कड़ियल जवान बेटा है, क्या उसकी शहादत पर आप सबसे ज्यादा मातम करते हैं। इमाम ने फरमाया कि मैं उस मुसीबत पर सबसे ज्यादा रोता हूँ कि अगर अली अकबर जिंदा होते तो सबसे ज्यादा रोते हैं। कहा जनाब कासिम की शहादत पर कि जिनको जिंदगी में पामाल किया गया, घोड़ों की टापों से वो जिंदगी में पामाल हो गए और जिसमें टुकड़े टुकड़े हो गया, क्या उनकी शहादत पर सबसे ज्यादा आप रोते हैं। क्या नहीं उस मुसीबत पर कि अगर कासिम जिंदा रह गए होते तो सबसे ज्यादा रोते। क्या आका आबाद की शहादत पर कि जिनके दोनों बाजू कलम हुए, जिनके सर पर ऐसा गुड़ लगा के सर शिगावता हो गया, जिनका जिस्म तीरों से छलनी कर दिया गया, जिनकी लाश उठ न सकी, इमाम हुसैन जिस अज़ो को हाथ लगाते थे पर्सों जिस्म से जुदा हो जाता था, जनाब अब्बास की लाश न उठ सकी, क्या जनाब अब्बास की शहादत पर सबसे ज्यादा आप रोते हैं। इमाम ने इरशाद फरमाया कि मैं उस मुसीबत पर सबसे ज्यादा रोता हूँ कि अगर अब्बास जिंदा रह गए होते तो सबसे ज्यादा रोते। क्या अपने जद हुसैन की शहादत पर कि जिनके जिस पर 2000 से ज्यादा जख्म आए, जो 3 दिन के भूखे प्यासे शिवर का खुद खंजर हुसैन का सूखा गला, क्या इस शहादत पर आप सबसे ज्यादा रोते हैं। इमाम ने फरमाया कि मैं उस मुसीबत पर सबसे ज्यादा रोता हूँ कि अगर मेरे जद हुसैन जिंदा रह गए होते तो सबसे ज्यादा मातम करते। उसने हाथ जोड़ लिया था, आप खुद बता दीजिए वो कौन सी मुसीबत है। फरमाया वो बहन मेरी दादी ज़ैनब, जद्दा ज़ैनब की मुसीबतों पर कि जिनको बाजार कूफ़ा और शाम में बाजुओं में रस्सियां बंधी, कभी बाजार कूफ़ा है कभी बाजार शाम है, इस तरह से ले जाया जा रहा है। या आप कभी कभी ये एतराज किया जाता है, उस जमाने में भी कहा गया था कि जब हुसैन को मालूम था कि शहीद होंगे तो औरतों को क्यों ले गए थे, खवातीन को क्यों ले गए थे। याद रखिए कि अगर ये खवातीन न होती तो यजीद की सारी साजिश मुकम्मल हो गई होती, सारी प्लानिंग मुकम्मल हो गई होती, क्योंकि दुनिया को खबर ही नहीं होती कि करबला में हुआ क्या, खबर ना होती कि करबला में क्या हुआ, क्योंकि कूफा ज्यादा दूर नहीं है करबला से, मगर कूफे वालों को खबर नहीं थी कि करबला में क्या हुआ, उसकी सबूत और दलील मौजूद है। मुझे इतना बताइए कि जनाब हबीब मुजाहिर की जौजा, जनाब हबीब की जौजा कि जिस वक्त अपने दिल की बात छुपाते हुए हबीब ने कहा था कि जाऊं कि ना जाऊं, तो इस मोमिना ने अपनी चादर उछाली थी हबीब के ऊपर, ए हबीब तुम चादर ओढ़कर बैठो, मैं जा रही हूं करबला, भला ऐसी मोमिना तमाशा देखने आएगी। नहीं नहीं कूफे में खबर फैलाई गई थी कुछ काफिर है जो मारे गए, कुछ दुश्मन इस्लाम है जो मारे गए,
کچھ ایسے دشمن کسی نے خروج کیا اسلام کے خلاف, انہیں کی بیویاں انہیں کی عورتیں اسیر کر کے لائی جا رہی ہیں, انہیں کے قیدی ہیں اور انہیں کے سر لائے جا رہے ہیں. اسی لیے جناب حبیب کی زوجہ اس مجمع میں موجود ہے, چھوٹا سا بچہ 11-12 سال کا ان کے ساتھ موجود ہے. جب سر آنے لگے, جب کٹے ہوئے سر آنے لگے تو ایک حبیب کے 12 سال کے بیٹے نے ماں کا ہاتھ چھوڑانا چاہا, اے ابا میرا ہاتھ چھوڑ دیجئے, اے اما میرا ہاتھ چھوڑ دیجئے. بیٹا بڑا مجمع ہے, کہاں ہاتھ چھوڑا, کھو جاؤ گے, میں تمہیں کہاں ڈھونڈوں گی. کہ نہیں اما میرا ہاتھ چھوڑ دیجئے. اے بیٹا تم یہ کیوں کہہ رہے ہو, اے اما ان کٹے ہوئے سروں میں میرے بابا کا سر ہے, ان کٹے ہوئے سروں میں میرے بابا کا سر نظر آ رہا ہے. بچہ بڑا زمین سے ایک پتھر اٹھایا اور جس قاتل کے ہاتھ میں سر تھا اس کو پتھر مارا, پتھر مارا, اے حبیب کے فرزند تمہارے ہاتھ کھلے ہوئے, تم قاتل پر پتھر مار سکتے ہو, نہ سکینہ کے دل سے پوچھو نہ زین العابدین سے پوچھو. بچی ہاتھوں میں رسیاں بندھی ہوئی, بیمار امام ہاتھوں میں ہتھکڑیاں. دوسرا واقعہ سن لیجیے, زیادہ وقت نہیں لینا ہے, بس دو تین جملے کرنا ہے. دوسرا واقعہ سن لیجیے, تاریخ میں درج ہے, عجیب دردناک واقعہ ہے. ایک شخص ایک مہینے سے کوفے سے گیا ہوا تھا, اس کو کچھ خبر نہیں تھی کیا واقعات ہو گئے, کسی کام سے اپنے تجارت والے سے کوفے سے باہر گیا ہوا تھا. جب واپس آیا تو شب عاشور تھی, اس نے دیکھا بازار بند ہے, گھروں میں سناٹا ہے, آبادی کوئی نہیں ہے, لگتا ہے کہ کوئی زلزلہ آنے والا ہے, لگتا ہے کہ تعاون پھیلنے والا ہے, پوری آبادی خالی, کوفہ خالی. اس کو تعجب ہوا, کیا بات ہے, یہ کوفے میں آبادی خالی جو ہے, یہ گھروں سے لوگ کہاں چلے گئے, کیا کوئی زلزلہ آنے والا ہے, کوئی تعاون آنے والا ہے, کوئی وبا آنے والی ہے, کیا وجہ ہے کہ سب کے سب گھر خالی کر چکے ہیں. اپنے گھر میں پہنچا, گھر میں اس کی چھوٹی سی بچی تھی جس کا 6-7 برس کا سن تھا. اس سے کہا کہ بھائی کیا بات ہے, جب میں آ رہا ہوں گلیوں سے تو کوئی متنفذ نظر نہیں آ رہا ہے, کیا کوئی بلا آنے والی ہے, کیا کوئی زلزلہ آنے والا ہے. اس بچی نے کہا کہ نہ کوئی طوفان آنے والا ہے, نہ کوئی زلزلہ, بلکہ ایک خارجی نے حملہ کیا ہے, ایک دشمن اسلام نے حملہ کیا ہے, سب اس کے مقابلے کے لیے گئے ہوئے ہیں, سب اس کے مقابلے کے لیے گئے ہیں تاکہ اس کا دشمن اسلام کا مقابلہ کریں. اس نے سننا تھا تو کہا کہ ہاں میں بھی جاؤں گا, صبح ہونے دو تو میں بھی جاؤں گا, جا کر دشمن اسلام کا مقابلہ کروں گا. کتنا ثواب کا کام ہے دشمن اسلام کا مقابلہ کرنا, اس سے جنگ کرنا, میں صبح کو میں بھی جا رہا ہوں. جب وہ جانے کے لیے تیار ہونے لگا تو بچی نے کہا کہ آپ دیکھیں جب ان کو شکست ہو جائے گی ان دشمنوں کو, وہ ہمیں معلوم ہے کہ شکست ہو جائے گی. کہا کیوں, کہا کہ یہاں سے 100,000 کا مجمع گیا ہے اور ہمیں معلوم ہے کہ ساتھ کچھ 72 ہے, لہذا 100,000 کے لشکر کا فتح ہوگی, وہ کل 72 ہے, وہ سب کے سب مارے جائیں گے. تو جب سب کے سب مارے جائے تو آپ یہ دیکھیے گا ایک عقیق کی انگوٹھی میرے لیے لوٹ کے سامان میں لے جائے گا. مجھے عقیق بہت پسند ہے, ایک عقیق کی انگوٹھی لوٹ کے سامان سے لے آئیے گا. وہ یہ شخص اس وقت پہنچا کربلا کے میدان میں جب حسین اکیلے تھے, تنہا کربلا کے میدان میں چاروں طرف سے حملے ہو رہے ہیں, کوئی تیر مار رہا ہے, کوئی تلوار مار رہا ہے, کوئی نیزہ مار رہا ہے. یہ شخص بھی قریب پہنچا, تلوار اپنی نکالی, دیکھا کہ ایک شخص ہے کہ جس کو زخموں کے عالم میں اس کی کمر جھک گئی ہے, تیر اتنے اس کے جسم میں لگے ہیں کہ اسے سیدھا کھڑا نہیں ہوا جا رہا ہے. یہ قریب پہنچا, چاہتا تھا کہ تلوار کا وار کرے کہ اس زخمی نے پلٹ کر اس کی طرف دیکھا, ارے کیوں گناہ میں شریک ہو رہے ہو, کیوں میرے قتل میں شریک ہو رہے ہو, ارے تمہاری بچی نے فرمائش کی ہے کہ یہاں سے تمہیں یاقوت کی انگوٹھی لے دیتا ہوں, لو میں اپنا ہار بڑھا رہا ہوں, میری انگلی میں یاقوت کی انگوٹھی ہے, یہ لے لو اور اپنی بچی کی فرمائش پوری کر دو, گناہ میں شریک نہ ہو. میں ایک بات اس سے کہہ دینا کہ جس نے انگوٹھی دی ہے وہ اسلام کا دشمن نہیں ہے بلکہ فاطمہ زہرا کا بیٹا ہے, رسول کا نواسا ہے,
ये उससे पहले पहुंचा देना, बचना ना रहा हूं, मैं मजलिस खत्म कर देता हूं। एक मिनट की इजाजत चाहता हूं। एक मोमिना के जिसका नाम उम्मे हबीबा, वो भी कोठे पर बैठी हुई तमाशा देख रही है। जब सर आने लगे तो उसने कहा कैसे काफिर है कि जिनके सरों से नूर निकल रहा है, जिनके चेहरों से नूर साते हैं। उसके बाद देखा कि नहीं पल्ला अगर नौजवान है कि इसके चेहरे से नूर निकल रहा है। फिर देखा कुछ ऊंट आ रहे हैं जिन पर कुछ औरतें हैं, मगर औरतें अपने चेहरों को बालों से छिपाए हुए हैं। इसके ताज्जुब में इजाफा हुआ कि जो गैर मुस्लिम है वो तो पर्दा नहीं करती औरतें, ये कौन औरतें हैं जो पर्दा कर रही है। एक ऊंट पर दो तीन जुमले, एक ऊंट करीब से गुजरा, देखा एक बीबी सरों सर को सर के बालों से अपना चेहरा छुपाए हुए एक नन्ही सी बच्ची गोद में बैठी हुई। इनको आवाज पहुंची, कुकड़ी छत के ऊपर थी, इनको आवाज पहुंची कि बच्ची उन मोमिना से कह उन बुजुर्ग से कह रही है, बुजुर्ग खातून से, ये फूफी अम्मा बड़ी प्यास लगी है मुझे, अगर कहीं से पानी मिल जाए तो पिला दीजिए। तो उन खातून ने कहा कि नहीं बच्ची, पानी मौजूद नहीं है, मैं खुद प्यास हुई हूँ, मैं तुम्हें पानी कहाँ से लाऊं। ये सुनना था उम्मे हबीबा ने, उसकी छोटी सी बच्ची थी उनकी 7-8 बरस की, कहे पानी ले जाओ और जाकर इस कैदी बच्ची को ही प्यासी है पानी पिलाओ, क्योंकि कैदियों को पानी पिलाने का बड़ा स्वभाव है, और जब वो पानी पिला देना तो कहना हमारे लिए कुछ दुआएं मांग दे, हमारे लिए कुछ दुआएं मांग दे। उम्मे हबीबा की बच्ची जाती है, उस बच्ची से कह रही है पानी पी लो, जब पानी पी लेना तो हमारे लिए कुछ दुआएं मांग लेना। उन बुजुर्ग खातून ने कहा ए सकीना, पहले दुआएं मांगना फिर पानी। सकीना ने पानी पीने से इनकार किया। ये बच्ची वापस अपने माँ के पास आती है, कहती है अजीब कैदी है, पानी पीने से इनकार कर दिया है, और कहा पहले ये बताओ कि तुम्हारी दुआएं क्या है। ये सुनते ही उम्मे हबीबा ने चादर ओढ़ी और उसके बाद पहुंचती है, ये बच्ची तो पानी क्यों नहीं पी रही हो, कहा ये बताइए आपकी दुआएं क्या है, पहले दुआएं मांगूंगी उसके बाद पानी पियूंगी। अच्छा दुआ मांगो कि मेरा शौहर बाहर गया हुआ है, खैर आफियत से वापस आ जाए। सकीना ने अपने छोटे छोटे हवाल बदल किए, पालने वाले तुझे हमारी असीरी का वास्ता है, इसका शौहर खैर आफियत से वापस आ जाए। क्या दूसरी दुआ क्या है, क्या दूसरी दुआ ये है कि ये दुआ मांगो कि अल्लाह हमारे बच्चों को तुम्हारी तरह से कैदी कर दे, पालने वाले तुझे हमारी कैद होने का वास्ता, इसके बच्चे हमारी तरह से कभी कैद ना हो। क्या तीसरी दुआ क्या है, क्या सबसे अहम दुआ है, क्या दुआ ही मांगो कि हमें मदीने जाना नसीब, हमें मदीने जाना नसीब हो। जैसे ही मदीने का नाम सुना वो बीबी तड़प गई, मदीने क्यों जाना चाहती हो, अरे ये भी कोई पूछने की बात है, मदीने में मेरे आका हुसैन है, मदीने में मेरी शहजादी ज़ैनब है। ये सुनता था मुअज्जमा बोली कि अगर ज़ैनब को देखोगी तो पहचान लोगी, क्या भला मैं ना पहचानू, कई साल उनकी खिदमत की है, भला मैंने पहचानूंगी। ये सुनना था सर के बाल खोले, ए उम्मे हबीबा तुम्हें मदीने जाने की जरूरत नहीं है, तुम्हारे ज़ैनब तुम्हारे सामने मौजूद है, ए शहजादी आका हुसैन क्या हुए, ए शहजादी आका अब्बास क्या हुए, शहजादी अली अकबर कहाँ है, अरे सामने तो नेज़ों पर सर है, कोई हुसैन का सर है, कोई अब्बास का सर है, कोई अली अकबर का, कोई अली अकबर का। करबला में हमें लूट लिया गया, पूरा खानदान ज़बह कर लिया गया। सयअलमुल लज़ीना ज़लमु अय्यमन क़लबिन यक़लबून फला लअनतुल्लाहु अल-ज़ालिमीन। गुज़ारिश है बताओ सूरह हम और 3 मरतबा सूरह तौहीद की तिलावत फरमा कर सलाम मौलाना सैयद इब्न हसन साहब नौनवी आला मकामा, मौलाना सैयद मोहम्मद मेहदी साहब क़िबला आला मकामा, मौलाना सैयद कंदाबी साहब क़िबला आला मकामा, मौलाना सैयद मोहम्मद यूशा फैजी साहब आला मकामा, इन सबके रूहों को इशारे सलाम।
السلام علیک یا رسول اللہ، السلام علیک یا نبی اللہ، السلام علیک یا امیر المومنین ابن سید المرسلین، السلام علیک یا ابن فاطمۃ الزہرا سید نساء العالمین، السلام علیک ایھا الحسن المجتبی، السلام علیک یا مولای ابو عبد اللہ، السلام علیک یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیک یا مولا یا غریب الغربا، السلام علیک یا معین الضعفاء والفقراء، السلام علیک یا شمس شمول یا انیس النفوس، السلام علیک ایها المدفون بارض الطوس، السلام علیک یا مقضی شفیعت فی وجه الله ورحمۃ الله وبرکاتہ، السلام علیک یا مولانا یا صاحب الاسر والزمان الامان الامان الامان، السلام علیک یا خلیفۃ الرحمن، السلام علیک یا شریک القرآن، السلام علیک یا امام ذو الجان اجل اللہ تعالی فرجک وسهر اللہ تعالی مخرجک وظهورک وجعل اللہ من انصارک وآوانک ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرات، کل کے مجلس وار شفیع تابوت ہمیں سجاد علیہ السلام برآمد ہوگا اور انجمن عباسیہ رانی منڈی نواخانی وسیلہ زنی کرے گی. آپ سبھی حضرات وقتی کا وقتی گزار شرکت کی گزارش ہے. پرسوں اسی عزا خانے میں ایک مجلس میں جنی جناب یوسف عسکری منعقد ہوگی. اس مجلس میں مولانا سید کروے جواد تقریر خطاب کریں گے اور مجلس کے بعد انجمن محافظ عزت دریاباد نواخانی وسیلہ زنی کرے گی. آپ سبھی حضرات سے شرکت کی گزارش ہے. 26 اور 27 محرم شب میں آج بھی مسیح الزمان صاحب کے مکان سبزی منڈی میں مجلس منعقد ہوگی. شرکت کی گزارش ہے. 26 محرم سے روزانہ شب میں 8 بجے جعفر حسین صاحب مرحوم کے عزا خانے سلطان پور باوہ میں ماجد بھائی کے مکان پہ عشر مجالس کا سلسلہ شروع ہو رہا ہے.